50 लाख की गाड़ी और उसमें लगने वाला ये 50 रुपए का पंचर। आपको शायद ये एक इजी फिक्स लगता है, लेकिन ये फिक्स के कारण आपका टायर का हो रहा है मौत। रोड पंचर सिर्फ और सिर्फ एक टेम्पोररी जुगाड़ है, इसको परमानेंट सोचने का भूल बिल्कुल मत कीजिए। तो सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन है टायर को पहले आराम से खोलिए और अंदर से टायर में डालिए पैच। इसमें टायर का इंटीग्रिटी भी ज्यादा हो जाएगा, टायर और भी ज्यादा स्टेबल होगा और जो माइक्रो एयर गैप है ये भी आपका टायर में नहीं होगा। हाँ, मैं बिल्कुल मानता हूँ कि इसमें टाइम और पैसा दोनों जाएगा, लेकिन आपका जान भी बचेगा। शायद आपका जान से ज्यादा ना पैसा ना टाइम का कीमत है।